1, 2, 3, come on. Come on, come on. हेलो गाइस, परीक्षा आते ही भारत के अधिकांश बच्चे और किशोर परीक्षा की चिंता में डूब जाते हैं। परीक्षा के मौसम में बच्चों का ध्यान अपने स्वास्थ्य और तंदुरुस्ती से हटना स्वाभाविक है, लेकिन तैयारी के बीच बीमार न पड़ना भी बेहद अहम है। ऐसे समय में खुद को स्वस्थ रखने के लिए एक अच्छा आहार है बादाम। परीक्षा की तैयारी के समय बादाम को स्नैक के रूप में लेने से मस्तिष्क और तंत्रिका ऊतक बौद्धिक क्षमता बढ़ती है। बादाम खाने से बच्चे का वजन नियंत्रित करने में मदद मिलती है। यूरोपीय जर्नल ऑफ क्लिनिक न्यूट्रिशन में प्रकाशित हाल के अध्ययन में बताया गया है कि सूखे और भुने हुए बादाम खाने वाले लोगों में वजन बढ़े बिना ही विटामिन ई और मोनोसेचुरेट फैट्स के स्तर में सुधार होता है। परीक्षा के दौरान छात्र अपने पास छोटे टिफिन बॉक्स में एक मुट्ठी कच्चे भुने हुए या मसालेदार बादाम रख सकते हैं। कई न्यूट्रिशन का भी मानना है कि परीक्षा की तैयारी के दौरान बादाम एक बेहतरीन स्नैक है, क्योंकि इसे खाना सरल होता है और ये किसी भी भारतीय मसाले के साथ स्वाद देता है। इसके अलावा बादाम का सेवन पूर्णता का अनुभव देता है। इसके खाने से भूख कम लगती है और बच्चे अपाच्य भोजन से बच जाते हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगी। अगर अच्छी लगे तो इस वीडियो को जो लाइक कर देना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। तो जय हिंद, वंदे मातरम।